क्या आप तैयार हैं एक ऐसे रहस्यमय यात्रा के लिए जहां हर मोड़ पर छुपा है एक नया रहस्य। कतर की गहराइयों में स्थित दल अल मिस्फिर केव अपनी अनोखी फाइब्रस जिप्सम संरचना और चाँद जैसी रोशनी के साथ आपको एक ऐसे अनुभव की ओर ले जाएगी जिसकी कल्पना भी कठिन है। क्या आप तैयार हैं इन छुपे हुए राजों को उजागर करने के लिए? चलिए इस रोमांचक और रहस्यमय सफर की शुरुआत करते हैं। तो हेलो नमस्ते, कैसे आप सभी लोग। तो अभी मैं जहाँ पे हूँ उसको बोलते हैं मिस्फिर केव, और ये कोई माउंटेन या कुछ नहीं है। अभी हम जहाँ पे हैं वो एक रेतीला शहर है जिसको बोलते हैं कतर, और मैं दिखाता हूँ जहाँ पे हूँ इसको मिस्फिर केव बोलते हैं। और बहुत ही मशक्क़त करके यहाँ पे आए क्योंकि यहाँ के लिए कोई रोड नहीं है। और ये देखिए, ये केव कुछ ऐसा दिखता है, 100 मीटर तक अंदर तक ऐसे ही है और ऊपर की तरफ ऐसे दिखता है, चारों तरफ से घिरा हुआ है। और जब भी आप यहाँ पे आएँ थोड़ा संभाल के आएँ, अगर ट्रैक्स कुछ हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। मिस्फिर केव कुछ और ख़ास नहीं है यहाँ पे। ये जगह दोहा के काफ़ी अंदर कतर के रॉकी डिजर्ट एरिया में लोकेटेड है। रोड्स के बाद थोड़ा ऑफ रोड ट्रैवल और फिर अचानक से ज़मीन के बीच एक गहरा गड्ढा, जैसे नेचर ने खुद एक सीक्रेट छुपा के रखा हो। मिस्फिर केव असल में एक नेचुरल सिंकहोल है। इसका मतलब ये कोई इंसान ने बनाई हुई जगह नहीं, बल्कि हजारों साल पहले लाइमस्टोन रॉक के कोलैप्स होने से ये केव क्रिएट हुई। टाइम के साथ ज़मीन के नीचे पानी ने रॉक्स को डिसॉल्व किया और फिर एक दिन बूम, ज़मीन धंस गई और बन गया ये मैसिव केव। इस सिंकहोल की डेप्थ लगभग 40 से 45 मीटर तक जाती है। ऊपर से देखो तो ये एक नॉर्मल होल लगता है, लेकिन जैसे जैसे नीचे जाते हो रॉक्स, नैरो पाथ और नेचुरल फॉर्मेशन दिखने लगती है। अंदर जाकर ऐसा फील होता है जैसे तुम किसी हिडन अंडरग्राउंड वर्ल्ड में आ गए हो। सबसे इंटरेस्टिंग बात, इस पूरे वीराने जगह में सिर्फ मैं और हमारे साथी हैं साथ में, और कोई नहीं है यहाँ पे। कोई आपको नहीं दिखेगा, सिंगल पर्सन नहीं दिखेगा आपको यहाँ पे। सिर्फ मैं और मेरे साथी यहाँ पे हैं और कोई नहीं है। तो बस मैं तो कहूँगा, अगर बस हिस्टोरिकल चीज़ों में आपको दिलचस्पी है तो आप यहाँ पे आए, नहीं तो स्किप करें। वी आर कमिंग टू कतर, स्किप। तो फाइनली मिस्फिर केव तो हम लोग एक्सप्लोर कर लिए। ऐसा कुछ खास नहीं है, लेकिन आप आ सकते हो। अगर कुछ हिस्टोरिकल चीज़ देखना है तो आप यहाँ पे आके और घूम सकते हो। करीब 40 किलोमीटर दूर है मेन कतर से, सुख वाकिफ से, और रास्ते बिल्कुल भी नहीं है आने के लिए। तो आप थोड़ा 4x4 अगर आपके पास कार है तो वेल एंड गुड। और चलो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। बने रहो हमारे साथ जर्नी विद पुंजेश के साथ, बहुत मज़ा आएगा।